पुष्पांजलि भौणी, उपाध्यक्ष गौतम भाई, जिला परिषद सदस्य चित्त भाई एवं मुगली भाई, सरपंच समिति भाई भोज माने, शिक्षार प्रदीप को प्रज्वलित करिबा पाई जो महानुभव माने 1972 मसीहारे एठी ये हाई स्कूल रो शुभारंभ करिथिले एवं सेही समय रु आज पर्यंत जेमानंकर स्नेह श्रद्धा सदिच्छा सहयोग अनुदान अवदान ए विद्यालय रे अछि जो माने नहंती समान को मु श्रद्धांजलि अर्पण करुछि एवं जो माने अछंती तांकर निरामय दीर्घ जीवन कामना करुछि परम पिता परमात्मा विश्व नियंता पाखरे। बंधुगण, शिक्षार अर्थ नेताजी सुभाष बोस कहिथिले जेतेबेले भारत स्वाधीन हो 25 वर्ष शिक्षा को कम्पलसरी कराजिबार कथा किंतु हे परिला नै जद्वारा देशर कोण अनुकोण रे शिक्षार प्रदीप जोड़ भली भाव रे प्रज्वलित हेबा कथा ए देशर जनता जनार्दन जो भली भाव रे शिक्षित हेबा कथा हे परिले नै धीरे धीरे परिवर्तन आसी 1998 मसीहारे तत्कालीन प्रधानमंत्री भारत रत्न स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी सर्वशिक्षा अभियान रु शिक्षा प्रति एक जिज्ञासा एवं शिक्षा प्रति इच्छा समाज में जागृत करने एक अप्राण उद्यम आरंभ हला एवं 652,000 गाँव रु पाखापाखी 8,00,000 स्कूल बिल्डिंग निर्माण हला तांकरी नेतृत्व रे प्रथमे आदिवासी बा जनजाति मंत्रालय आरंभ हला एवं कन्याश्रम गुड़िक सारा देश रे आदिवासी अंचल रे गढ़ी उठला पाखरु वैषयिक ज्ञान कौशल लाभ करिबा पाई इंजीनियरिंग कॉलेज आरंभ हला एवं पुनी अनन्य वरेण्य प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दायित्व नेला परे मेडिकल बा हेल्थ केयर पाई विशेष ध्यान दिया गला एवं गत 9 वर्ष रे 175 लोकसभा रे मेडिकल कॉलेज रो शुभारंभ करिबा पाई अनुदान प्रदान कले एवं चलित बजेट रे सेई कॉलेज मानकरे नर्सिंग कॉलेज तयारी करिबा पाई 175 नर्सिंग कॉलेज रो शुभारंभ करिसंती तत् संगे संगे सरकारी स्तर रे व्यवस्था प्राइवेट सेक्टर रे मध्य सेई भली शिक्षा को गुरुत्व देकरी व्यवसायिक विचारधारा थिले भी शिक्षा रो प्रतिष्ठान माने गढ़ी उठला सारा देश रे एवं तार सुफल आज आमे देखु छु ए बरगा हाई स्कूल रो एवं मु जते बेले मैट्रिक पास करी सेते बेले ठीक बरगा हाई स्कूल रो मध्य प्रथम मैट्रिक पास करूथुबा बैच बाहरिले जो माने आज प्राय रिटायर्ड हो सारी मोर सहपाठी मैंने तो बंधुगण शिक्षा ही आमको चरित्र गठन मनीष निर्माण राष्ट्र निर्माण जनहितकर कार्य करने प्रेरित करेणु आ
ଆମର ଶାସ୍ତ୍ର କହୁଛି ଅସତୋମା ସତଗମେ ତମସୋମା ଜ୍ୟୋତିର୍ଗମେ ମୃତ୍ୟୁର୍ମା ଅମୃତଗମେ। ଅସତରୁ ସତାରକୁ ଅନ୍ଧକାରରୁ ଆଲୋକକୁ ଏବଂ ମୃତ୍ୟୁ ଲୋକରେ ଜନ୍ମ ନେଇକରି ଅମରତ୍ୱ ପ୍ରାପ୍ତ କରିବାର ଯଦି ଅଛି ତାହେଲେ ଶିକ୍ଷା ହିଁ ଏକମାତ୍ର ମାଧ୍ୟମ ଏବଂ ତାକୁ ବହୁତ ଆଗରୁ ଉତ୍କଳମଣି ଗୋପବନ୍ଧୁ ଦାସ ଅନୁଭବ କରିଥିଲେ ଏବଂ କହିଥିଲେ ମାନବ ଜୀବନ ନୁହଁ କେବଳ ବର୍ଷ ମାସ ଦିନ ଦଣ୍ଡ କର୍ମେ ଜ୍ଞାନର କର୍ମ ଏକାତାର ଜୀବନର ମାନଦଣ୍ଡ କର୍ମ ଆଉ କୁକର୍ମ ଭିତରେ ଅନ୍ତର କ'ଣ ଏଟା ଶିକ୍ଷା ହିଁ ଯୋଗ ଆମକୁ ରାସ୍ତା ବତେଇଥାଏ। ଆସନ୍ତୁ ଆଜିର ଏଇ ପବିତ୍ର ଅବସରରେ ଯୋଉ ଭାବନା ନେଇକରି ଯୋଉ ମାନବିକତା ନେଇକରି ଯୋଉ ନୈତିକତା ନେଇକରି ଶିକ୍ଷାର ପ୍ରଚାର ପ୍ରସାର ପାଇଁ ଆମର ପୂର୍ବସୂରୀ ମାନେ ଏ ହାଇସ୍କୁଲ ନିର୍ମାଣ କରିଥିଲେ। ଅନେକ ପ୍ରଧାନ ଶିକ୍ଷକ ଗଲା ପରେ ଏବେ ମେହେର ଆଜ୍ଞା 14 ନମ୍ବରରେ ଏଠି ହେଡ଼ମାଷ୍ଟର ରୂପରେ ଆସିଛନ୍ତି, ତାଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଧନ୍ୟବାଦ ଦଉଛି। ଏବଂ ଏ କମିଟିର ସମ୍ପାଦକ ରମେଶ ଭାଇ ଏବଂ ଯେତେ ପୂର୍ବତନ ଛାତ୍ର ଛାତ୍ରୀ ସମସ୍ତଙ୍କୁ କୃତଜ୍ଞତା ଜ୍ଞାପନ କରିକି ସମସ୍ତେ ସଂକଳ୍ପ ନେବା ନିଜର ପିଲା ଛୁଆକୁ ପାଠ ପଢ଼େଇକିରି ଏବେ ଆମେ ଦେଶ ନିର୍ମାଣରେ ରାଷ୍ଟ୍ର ନିର୍ମାଣରେ ତେରା ବୈଭବ ଅମର ରହିମା ହମ୍ ଦିନ ଚାର ଏନାରାୟଣ ଏ ସଂକଳ୍ପ ନେଇକି ଏ ମାଟିର ଏ ଗାଁ ମାଟିର ଏ ମା ମାଟିର ପ୍ରଗତି ଉନ୍ନତି ବିକାଶର ଚିନ୍ତା କରିବା ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଏ ଦେଶ ପୁଣି ଥରେ ଜଗତଗୁରୁ ହଉ ବିଶ୍ୱଗୁରୁ ହଉ ଏଇ ସଂକଳ୍ପ ନେଇକି ଆଜିର ଏଇ ସଭାରେ ମୋର ବକ୍ତବ୍ୟକୁ ସମାପ୍ତ କରୁଛି। ଏବଂ ମୋତେ ଡାକିଥିବାରୁ ସମ୍ମାନିତ କରିଥିବାରୁ ସମ୍ବର୍ଦ୍ଧିତ କରିଥିବାରୁ ଦୁଇ ଶବ୍ଦ ଶୁଣିଥିବାରୁ ଉପସ୍ଥିତ ଜୁଆନ ସିଆନ ବିଦ୍ୱାନ କିଷାନ ମା ଭଉଣୀ ଆବାଳ ବୃଦ୍ଧ ମନିତାଙ୍କୁ ଏବଂ ସମସ୍ତ ଆଜି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯେଉଁମାନେ ଏଠି ପାଠ ପଢ଼ିଛନ୍ତି ଯେଉଁମାନେ ପାଠ ପଢ଼ିଛନ୍ତି ଏ ସମସ୍ତଙ୍କୁ କୃତଜ୍ଞତାର ସହ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେଇକରି ମୋର କଥା ଖୁସି ଭାରତ ବସ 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 ପେନ୍ ନେଇ ମାରେ ବସ ପେନ୍ ମାରେ ପେନ୍ ମାରେ ପେନ୍ ନେଇ ମାରେ ବସ ପେନ୍ ନେଇ ମାରେ ବସ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ଗୌତମ ଗଜରାମ ଦୋଷୀ ମୁଁ ନିବେଦନ କରିବି ମଞ୍ଚ ଉପରକୁ ଆସିବେ, କିନ୍ତୁ ବସନ୍ତ ପଣ୍ଡା ମହାଶୟ ତାଙ୍କର କିଛି ଜରୁରୀ କାମ ଥିବାରୁ ଆମ ଗାଁରେ ଶୀଘ୍ର ବିଦାୟ ରହୁଛନ୍ତି, ଏଣୁ ଆମେ ତାଙ୍କୁ ଯେଉଁ ଟୋକନ ଅଫ୍ ଲ ଏଫେକ୍ସନ ହିସାବରେ ଆମେ ଯେଉଁ କମିଟି ତରଫରୁ ଦେବୁ ସେଟା ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ମୁଁ ଆମନ୍ତ୍ରିତ କରିବି ଅଶୋକ ମୁଣ୍ଡ ରମେଶ ଠାକୁର ଉମେଶ ଠାକୁର ଏବଂ ଗୌତମ ମୁଣ୍ଡକୁ। ତମର ଯେଟା ବିଗିଡ଼ି ଯିବା ପୁରା ପାଇଁ ସଙ୍ଗେ କଥା ହେଲା ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ଆପଣ ଆମ ଗହଣରେ କିଛି ସମୟ କମ୍ ସମୟ ହେଲେ ମଧ୍ୟ ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ଅନୁରୋଧ କରିବି ପ୍ରଧାନ ଶିକ୍ଷକ ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ଲୋକେଶ୍ୱର ମେହେର ତାଙ୍କର ସ୍ୱାଗତ ସମ୍ଭାଷଣ ରଖିବେ। ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ଲୋକେଶ୍ୱର ମେହେର
ଗ୍ରାମ୍ୟଦେବୀ ମା ସମଲେଶ୍ୱରୀ ତଥା ଆମର ଇଷ୍ଟଦେବୀ ମା ଜଗନ୍ନାଥଦେବୀ ପ୍ରଥମେ ମୁଁ ପ୍ରଣାମ କରୁଛି। କୋଟି କୋଟି ପ୍ରଣିପାତ କରି ମୁଁ ସ୍ୱାଗତ ସମ୍ଭାଷଣ ଆରମ୍ଭ କରୁଛି। ବନ୍ଧୁଗଣ, ଆଜି ଆମେ ଜୟକିଷନ ଉଚ୍ଚ ବିଦ୍ୟାଳୟର 50ତମ ସ୍ୱାଧୀନତା ଦିବସ 50ତମ ଦିବସ ପାଳନ କରୁଛୁ, ସୁବର୍ଣ୍ଣ ଜୟନ୍ତୀ ଉତ୍ସବ ପାଳନ କରୁଛୁ। ଏହି ଅବସରରେ ଆମ ଗହଣରେ ମଞ୍ଚାସୀନ ଥିବା ସମସ୍ତ ଅତିଥିମାନଙ୍କୁ ମୁଁ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛି। ମାନ୍ୟବର ରାଜେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରସାଦ ଦୁଡ଼କିଆ ମହୋଦୟ, ମନ୍ତ୍ରୀ ମହୋଦୟ, ତାଙ୍କୁ ମୁଁ ପ୍ରଥମେ ଏତେ ଦୂରରୁ ଆସି ଆମ ଗହଣରେ ଉପସ୍ଥିତ ଥିବା ଯୋଗୁଁ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛି। ଆମର ପ୍ରିୟ ଏମଏଲଏ ମହୋଦୟ ଅଧିରାଜ ପାଣିଗ୍ରାହୀ, ତାଙ୍କୁ କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ବହୁଳ ଜୀବନ ଭିତରେ ସିନାପାଲିରୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆସି ଆମ ଗହଣରେ ଉପସ୍ଥିତ ହୋଇଛନ୍ତି, ତାଙ୍କୁ ମୁଁ ଧନ୍ୟବାଦ ଜଣାଉଛି। ତା ସହିତ ଏଇ ଆମର ସମସ୍ତ ନେତାମାନଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ, ଯେଉଁମାନେ କି ମଞ୍ଚାସୀନ ଅଟନ୍ତି, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୁଁ ମୋର ହାର୍ଦ୍ଦିକ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛି। ଏହିଭଳି ପ୍ରତିକୂଳ ପାଗରେ ମଧ୍ୟ ଆମ ଗହଣରେ ଯେଉଁ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁମାନେ ଆସି ଏଠି ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍ତି, ମା ଭଉଣୀମାନେ ଏତେ ସଂଖ୍ୟାରେ ଆସି ଏଠି ଜମା ହୋଇଛନ୍ତି, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୁଁ ଆଜି ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛି। ଯାହା ହଉ, ଆମେ ଦୀର୍ଘ ଦୁଇ ଦିନ ଧରି ଆମର ଏ ଜୁବୁଲି ଉତ୍ସବକୁ ଆଜି ସମ୍ପାଦନ କରିବା ପାଇଁ ଯାଉଛୁ। ଏହି ଅବସରରେ ମୁଁ ବିଦ୍ୟାଳୟର ପ୍ରଧାନ ଶିକ୍ଷକ ହିସାବରେ ବିଦ୍ୟାଳୟ ପାଇଁ ମୋତେ କହିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛି ଯେ ଏହି ବିଦ୍ୟାଳୟ ବର୍ତ୍ତମାନ 5G ଅଧୀନରେ ଅନ୍ତର୍ଭୁକ୍ତ ହୋଇ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ସୁବିଧା ସୁଯୋଗ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀମାନଙ୍କୁ ଯୋଗାଇ ଦେଇଛି। ଆମେ ଏଠି ଉନ୍ନତ ଲାଇବ୍ରେରୀ ତିଆରି କରିପାରିଛୁ, ଲାଇବ୍ରେରୀ ତିଆରି କରିପାରିଛୁ, ସ୍ପୋର୍ଟସର ବ୍ୟବସ୍ଥା କରିପାରିଛୁ ଏବଂ ସ୍ମାର୍ଟ କ୍ଲାସରୁମ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ବିଦ୍ୟା ଅଧ୍ୟୟନ କରିବା ପାଇଁ ସୁଯୋଗ ଦିଆଯାଇଛି। କିନ୍ତୁ ଏଠି ପଦେ କଥା ମୁଁ ଉଲ୍ଲେଖ କରିବି ଯେ 50 ବର୍ଷ ଅତିବାହିତ ହୋଇଥିଲେ ମଧ୍ୟ ଆମ ବିଦ୍ୟାଳୟରେ କିଛିଟା ଅଭାବ ରହିଯାଇଛି, ବିଶେଷ କରି ଶ୍ରେଣୀଗୃହର ଅଭାବ ଆମେ ଏଠି ପରିଲକ୍ଷିତ କରୁଛୁ। ଏବଂ ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେଉଁଠି ଉପବିଷ୍ଟ ଅଟନ୍ତି ସେହି ପଡ଼ିଆ, ଏହା ଆମ ବିଦ୍ୟାଳୟର ଖେଳ ପଡ଼ିଆ। ଆମ ଅଞ୍ଚଳ ଯେହେତୁ ଗୋଟିଏ ଆଦିବାସୀ ଅଧ୍ୟୁଷିତ ଅଞ୍ଚଳ ଅଟେ, ଏଠି ଅନେକ ପିଲା ପାଠ ଅପେକ୍ଷା ଖେଳ ଖେଳିବା ପାଇଁ ବେଶୀ ଇଚ୍ଛା ପ୍ରକାଶ କରିଥାନ୍ତି, ତେଣୁ ଖେଳର ଉନ୍ନତି ପାଇଁ ଆମେ ଆବଶ୍ୟକ କରୁଛୁ ଏହି ପଡ଼ିଆର ଉନ୍ନତି କରିବା। ଏହି 4.5 ଏକର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ବିଶିଷ୍ଟ ଏହି ପଡ଼ିଆରେ ଗୋଟିଏ ବାଉଣ୍ଡ୍ରିର ଆବଶ୍ୟକତା ଅଛି, ତା ସହିତ ଏହି ପଡ଼ିଆକୁ ଯଦି ଆମେ ଗୋଟିଏ ମିନି ଷ୍ଟାଡିୟମ୍ କରିପାରିବା, ଯାହାକି ଆମ ସମସ୍ତଙ୍କର ସ୍ୱପ୍ନ ଅଟେ, ବରଗାବାସୀଙ୍କର ସ୍ୱପ୍ନ ଅଟେ, ତେବେ ଆମେ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀମାନଙ୍କୁ ତଥା ଏହି ଗ୍ରାମବାସୀମାନଙ୍କୁ ଅନେକ ସୁବିଧା ସୁଯୋଗ ଦେଇପାରନ୍ତି। ତେଣୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ଏହି ମଞ୍ଚରେ ଉପବିଷ୍ଟ ସମସ୍ତ ଅଧିକାରୀମାନଙ୍କୁ ନମ୍ରତାର ସହିତ ଅନୁରୋଧ କରିବି ଯେ ଏହି ଉପରେ ଏତିକି କରି ମୁଁ ବକ୍ତବ୍ୟ ସମାପନ କରୁଛି। ଧନ୍ୟବାଦ। ହ୍ୟାଲୋ, ଆଜିର କ୍ରୀଡ଼ା ଅନୁସାରେ ଆମେ ଯାଇପାରିବୁ, ତେଣୁକରି ମୁଁ କ୍ଷମା ଚାହୁଁଛି, ସମସ୍ତଙ୍କୁ କ୍ଷମା ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଛି। ଆମେ ପାଗକୁ ଦେଖି ହଡ଼ବଡ଼ ହେଲା ଭିତରେ କିଛି ଭୁଲ ଭଟକା ବି ହେଉଛି, ଏଣୁ ମୁଁ ଅତିଥିମାନଙ୍କଠୁ ମଧ୍ୟ କ୍ଷମା ଯାଚନା କରୁଛି। ଆସନ୍ତୁ, ଯେଉଁ ସ୍ୱାଗତ ସଙ୍ଗୀତ ଆମେ ଆରମ୍ଭରେ କରିବା କଥା, କିନ୍ତୁ ବ୍ୟତିକ୍ରମ
ହେଇଛି ଏଣୁ କ୍ଷମା ଚାହୁଁଛି। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ସ୍ୱାଗତ ସଙ୍ଗୀତ ଶୁଣିବା, ସବୁ ନିବେଦନ କରିବି ସ୍ୱାଗତ ସଙ୍ଗୀତ ପାଇଁ। ବେହେରା ସାର୍ କୁ ଆମନ୍ତ୍ରିତ କରିବି ମଞ୍ଚକୁ, ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ବେହେରା ସାର୍। ¡Gracias!
बहुत धन्यवाद ए अनुष्ठान कुनी कुनी छात्री मान द्वारा एक सुंदर एक चित्ताकर्षक स्वागत संगीत परिवेश एवं ये जो संगीत परिवेशित है ये संगीत को श्रीयुक्त जयदेव बेहरा धन्यवाद देवी सुरजमगार शिल्पी मान को जो मान शिल्प शिल्पी रे जो मानकर वाद्यजंत्र सहयोग रे आज संगीत बहुत सुंदर हो पार समस्त को बहुत बहुत धन्यवाद आसतु सुवर्ण जयंती महोत्सव एक मुख्य अध्याय स्मरणिका शुभदेव जो कह जाए बहुत कष्ट साध्य पर स्मरणिका टी आज उन्मोचित हो क्षमा चाहू जेहेतु किसी टेक्निकल डिफेक्ट पाई आम समस्त बही को आम प्रिंट करना उन्मोचित है किसी दिन भितर समस्त बही आपण मानक पठे घर घर को पठे दीजिए बहुत धन्यवाद बर्तमान मुझे अनुरोध करी मुख्य अतिथि महोदय को एवं समस्त अतिथि महोदय को यही स्मरणिका को उन्मोचित करेंगे सर मंच को आमंत्रित करी जोरदार ताली दिखु मंच को आमंत्रित करी संपादन मंडल जो मुख्य मुख्य विधाणी मुख्य कारीगर श्रीयुक्त सुरजित महाराथा महोदय को मंच आसी ने अनुरोध करी अमूल्य कुमार महाराथा को अनुरोध करी मंच आसी नापी संपादना मंडल अच्छा श्रीयुक्त सुरजित महाराथा ये दी दिन है 24 घंटा से कार्य कर पुस्तक को वास्तव रूप देवाई वास्तव रूपायन यह सहित विजय कौशली आप जानते जार संपादक अच्छा निजे सुरजित महाराथा से ही बही मध्य आज अतिथि मान करकमल उन्मोचित हो जो मानकर लेखा ये प्रकाशित जो मैंने सहयोग कर समस्त को अशेष अशेष धन्यवाद जन इंग्राजी कवि कहते इफ यू टच ए बुक यू टच ए मैन अनेक कथा अच्छी अनेक व्यथा अच्छी अनेक स्मृति अच्छी अनेक अनुभूति अच्छी अनेक स्वप्न अच्छी से हूँ स्मरणिका आसतु जोरदार करताली स्वागत करवा स्मरणिका को बहुत धन्यवाद बर्तमान मुझे अनुरोध करी श्रीमती पुष्पाजलि नंद महोदय अध्यक्ष पंचायत समिति खड़िया कम कथा नहीं बहुत बड़ कथा आउ यही 50 वर्ष
जेन प्रकारे
दुदिन है पर्व हिसाब से चलते दुई मस प्रकार समस्ते कार्यकर्ता जेन प्रकार समस्ते मिसिक पालन कर धन्यवाद देवी आटा गोटे निश्चित रूप से सबुदिन गोटे स्मरणीय रहा आई बहुत के दिन कह जो समय कम ये मोर वक्त कर नमस्कार बहुत धन्यवाद सर अल्प समय बहुत कथा कहीगले बहुत धन्यवाद बर्तमान मु आमंत्रित करेंगे श्रीयुक्त गौतम पांडे महोदय को उपाध्यक्ष पंचायत समिति खटिया संक्षेप वक्तव्य रखे आम बाध्य हो समय को देखी आपण मान को संक्षेप वक्तव्य रखा धन्यवाद आज गोल्डन जुबली सभार सभापति बरगा सरपंच गोविंद बिहारी बारिक महोदय उपस्थित थिबा मुख्य अतिथि ओडिशा सरकार मंत्री मान्यवर ढोलकिया जी उपस्थित थिबा आमर दुखर अधिराज मोहन जी उपस्थित थिबा मोर बड़ भाई जिला परिषद उपस्थित थिबा ब्लॉक चेयरपर्सन नंद मैडम उपस्थित थिबा दुई पंचायत सरपंच एवं जिला परिषद सदस्य प्रधान शिक्षक सामने बसी थिबा मोर पूर्वतन छात्र छात्री गुरुजन वृंद एवं जनसाधारण को मोर हार्दिक शुभेच्छा अभिनंदन आज गोटे गौरव दिवस मुई बरगा एम स्कूल पढ़ुली 93-94 रे आउ से कथा मत गोल्डन जुबली जिन दिन मीटिंग है से दिन ही से मोर स्कूल दिन मन पड़ुचे आउ मोर गाँव हूँ देवहाल रु आम चली चली पढ़ी आसो से चली चली पढ़ी आसीचु आमके मजा लगुला चली चली पढ़ी आसने भी मजा लगुला स्कूल रे आम यही बरगा स्कूल के देखले आखिर पानी बाहरी देसी इतने बाहरी देसी आम पढ़ला बेले स्कूल थी जेन हिसाब से गोटे लाइन कर स्कूल थी स्कूल बारे लगुला स्कूल के आम जो पढ़ीचु आमको देखले बेले से स्कूल के सोर लगसी जेड़े गोटे बिल्डिंग गले भी आम मन शांति नहीं हेबार से स्कूल ही आम मन पड़ू इटा मोर हृदय पड़े आ गोटे जिन आपको जन थे चाहूचे जे मुझे जिते कल गोल्डन जुबली ग्रुप देख ली मोर गुरुजन बृंदवं फोटो छड़ाई थी सब कथा कह मोर हृदय पूरा कांदी देवी फोटो देखकर जेन गुरु मैंने मतलब पढ़े थे आज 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 आम आोशी आज्ञा थे सबर आज्ञा गोटे थे एम स्कूल आलाम आज्ञा थे बहुत सुंदर हिसाब से आपके शिक्षा दे थे आई आलाम आज्ञा के प्रत्येक दिन साइकिल बरगा छक स्टेशन तक देवी से मोर ड्यूटी थी आोशी आज्ञा बोले थे सूर्यदेव जोशी फेवरेट स्टूडेंट थी मुई और लगे मुई विपद इंग्लीश भल कर पढ़ी पार्टी जेहतु इंग्लीश रे से इंग्लीश टीचर थे से इंग्लीश मत भल कर गाइड करें मुई खरियार कलेज इंग्लीश अनर्स लगे ही मुई इंग्लीश अनर्स खरियार कलेज पढ़ी थी सबर आज्ञा थे साहित्य पढ़ुले बहुत कमेडियन थे आम साहे गोटे मोर सांग पढ़ुला बोधे मुझ फोन करी भुवनेश्वर थी से शपथी बाबू तुम आसुच कि से बहुत कमेडियन थे सबर आज्ञा फेवरेट स्टूडेंट थे प्रत्येक शनिवार दिन आमको से शपथी के डक गोटे गुजुके गाली गाना था से गाना से डांस करेंगे से जिन मैंने आज आम हृदय पूरा देखला बारे लगुचे आढ़ला बारे भी लगुचे कि दुर्भाग्य बसत आज आम सा समस्त आसी नहीं पारे आम गुरु मान आज लगे नहींना कि मोर प्राइमरी स्कूल गोटे जिन गुरु मुझे शिक्षा दे बोधे हिमांशु शेखर मुन बोधे कि देखी थी आज थे शिक्षा दीक्षा के अनुसरण कर आज स्टेज मुझे सुजोग मिली जेन स्कूल पढ़ी जाए मुई प्राइमरी स्कूल पढ़ली एम ए स्कूल पढ़ली हाईस्कल पढ़ली कलेज भी पढ़ली इंजीनियरिंग भी करें बीटेक भी करें बाकी हाईस्कल आर एम ए स्कूल ना जेन दिन थी आम सुमित आज अच्छे दिन आम फिर नहीं आसे जिते भी कलेज पढ़ी इंजीनियरिंग करें
ଗୋଟେ ଜିନିଷ ଦୁଃଖ ଲାଗୁଛେ, ଯେହେତୁ ଆମେ ଯେବେ ସ୍କୁଲରେ ପଢ଼ିଛୁ ଆଜି ଦି ପଇସା ରୋଜଗାର କରୁଛୁ, ବଡ ଭାଇମାନେ ଅଛନ୍ ଖରାପ ନି ଭାବେ, ଗୁରୁଜନ ବୃନ୍ଦମାନେ ଅଛନ୍ ଖରାପ ନି ଭାବେ, ଯେ ସ୍କୁଲ ଲାଗି ଆଜି ଆମେ ପଢ଼ିକରି ଭଲ ଲୋକ ଗୋଟେ ହେଇଛୁ, ସେ ସ୍କୁଲକେ ସମ୍ମାନ ଦେବାଟା ଆମର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ଡ୍ୟୁଟି ହେ। ମୁଇଁ ଗୋଟେ ଜିନିଷ କହିବି, ଗୋଲ୍ଡେନ ଜୁବୁଲିରେ ମୋର କିଛି ସମୟ ଦେଇଛେ ଆରୁ ଅନେକ ଗୁରୁଜନ ବୃନ୍ଦ ଦେଇଛେ, ଆଜ୍ଞା ବୁଲା ଯାଇଛେ, କିନ୍ତୁ ପୋଜିଟିଭ କଥା କହିଛନ୍, କିନ୍ତୁ ଆମେ ଯେତେ ଜିନିଷ କହିଛୁ ଟିକେ ନକାରାତ୍ମକ କଥା କହିଲେ କେତେ ଜଣ, କିନ୍ତୁ ସେ ଜିନିଷ ମାନେ ମୋ ହିସାବରେ ତ ନେଇ ହେବାର କଥା। ଇ ସ୍କୁଲ ଲାଗି ଆମେ ଯଦି ପଇସା କମାଉଛୁ, ଇ ସ୍କୁଲ ଲାଗି ଯେନ୍ ଗୁରୁଜନ ଶିକ୍ଷା ଦେଇଛନ୍ ଆମକେ, ସେମାନଙ୍କର ଆମର ପରିବାର ଚଳୁଛେ, ଏଟା ସତ ହେ। ମା ବାପା ଜନମ ଦେବେ କର୍ମ ନୀତି କର୍ମ ଆମକୁ ଗୁରୁଜନ ବୃନ୍ଦ ମାନେ ଦେବେ, ଆମେ ସେମାନଙ୍କ ଶିକ୍ଷା ଦୀକ୍ଷା ଗ୍ରହଣ କରିକରି ଆଜି ପରିବାର ପୋଷଣ କରୁଛୁ। ତ ଆମେ ଯେତେ ଦୂରେ ଥିଲେ ବି ଏଇ ଗୋଲ୍ଡେନ ଜୁବୁଲିକେ ମୋ ହିସାବରେ ବ୍ୟକ୍ତିଗତ ମତ କହୁଛେ, ସମସ୍ତେ ଗୋଲ୍ଡେନ ଜୁବୁଲିକେ ଆସିବାର କଥା। ଆଜି 50 ବର୍ଷ ପୁରା ଆମ ହାଇସ୍କୁଲ କମ୍ସେ କମ୍ 5,000-10,000 ପିଲା ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ କରିକରି ଅଲ୍ ଓଡ଼ିଶାରେ ହଉ, ଅଲ୍ ଓଭର ଇଣ୍ଡିଆରେ ହଉ, କୋଣ ସବୁ ଜାଗାରେ ସେମାନେ ଚାକିରି ବାକିରି କରୁଛନ୍, କିନ୍ତୁ ନିହାତି ଭାବରେ ଆଜି ସେମାନେ ଆଇନ ଉପସ୍ଥିତ ହେବାର କଥା। ଏଟା ମୁଇଁ ଦେଖୁଛେ ଯେ ବହୁତ ଗୁଡ଼ିଏ ଆମର ସ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଆସି, ଯଦି ସମସ୍ତେ ଆସିଲେ ପୂର୍ବତନ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ, ଆଜି 10,000 ଲୋକ ଆମର ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ ଏକା ବସ୍ତେ। ତ ବନ୍ଧୁଗଣ, ଗାଁ ଲାଗି ନିଜର ମା ଲାଗି କିଛି ଆମେ କରବାର କଥା, ସମ୍ମାନ ସହିତ ପୋଜିଟିଭ ହେଇକରି ଆମେ ସ୍ୱଇଚ୍ଛାରେ କିଛି କରବାର କଥା। ତ ମୋତେ ତ ସଂକ୍ଷେପ କହିବାର କହିଲେ, ଫେର ବି 2-3 ମିନିଟ୍ ମୁଁ କହିଦେଲି। ଆଉ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ମୁଁ କହୁଛି, ଆମର ସ୍କୁଲ ଲାଇବ୍ରେରୀ କଥା, ଏଇ ଏମ୍ ସ୍କୁଲରେ ଆମେ ପଢ଼ୁଥିଲୁ ଯେତେବେଳେ, ଆମେ ଏଇ ସ୍କୁଲରେ ଗୋଟେ ସ୍ପୋର୍ଟସ୍ ହେଇଥିଲା, ସ୍ପୋର୍ଟସ୍ ହେଇଥିଲା, ଆଉ ଗୋଟେ ମ୍ୟାଥ୍ ଟିଚର ଥିଲେ ବଂଶର ଆଜ୍ଞା ବୋଲିକରି ହାଇସ୍କୁଲରେ, ମୁଁ ଏମ୍ ସ୍କୁଲରେ ପଢ଼ୁଥିଲି, ଆଉ ମୋତେ ଗାଇଡ୍ କରୁଥିଲେ ମୋର ମାମୁଁ ଚରଣ ଲେଖାମ, ସେ ଗୋଟେ ଭଲ ସ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଥିଲେ ସ୍କୁଲର, ଆଉ ତାଙ୍କର ଗାଇଡନେସ୍ରେ ମୁଇଁ ଆଜି ଲେଖିଆ ହେଇଛେ, ତାଙ୍କର ସବୁ ଜିନିଷ ଭରସର କରି ଆଜି ମୁଇଁ ସବୁ ଜିନିଷରେ ଭଲ ଭଲ ତାଙ୍କର ମୁଇଁ ଅନୁସରଣ କରିଛେ। ବଂଶର ଆଜ୍ଞା କହିଥିଲେ ଗୌତମ କରୁନା ଗୌତମ କେ ସାର୍, ସେ ଚରଣ ଲେଖାଙ୍କର ଭଞ୍ଜା କେ ସାର୍, ସ୍ପେଶାଲ ଗୋଟେ ଦିନ ଡାହି କରି ମୋତେ ସେ ମ୍ୟାଥ୍ ପଢ଼େଇଥିଲେ ଲଙ୍ଗ ଡିସ୍ଟେନ୍ସରେ, ତ ସେ ଆଜ୍ଞା ନେବି ଆଜି ମୁଇଁ ତାଙ୍କର ଲେୟରେ ଲଗେ, ସେ ବି ତାଙ୍କର ଆତ୍ମା ସ୍ୱର୍ଗତି ହଉ। ଆଉ ବିସ୍ଫୋପ କହିଦେଲି ନମସ୍କାର, କ୍ଷମା ଚାହୁଁଛେ ଆଜ୍ଞାଙ୍କୁ, ନମସ୍କାର, ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ, ଧନ୍ୟବାଦ ଗୌତମ ତାଣ୍ଡି ମହୋଦୟ। ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଆପଣ ଏ ଅନୁଷ୍ଠାନର ଜଣେ ସୁଯୋଗ୍ୟ ସନ୍ତାନ, ଜଣେ କୃତି ଛାତ୍ର, ଆପଣ ଉଚ୍ଚ ଶିକ୍ଷିତ ହେଇ ଆଜି ଜନସେବାରେ ଦେଶ ସେବାରେ ନିଜକୁ ନିୟୋଜିତ କରିଛନ୍ତି, ତାହା ଏ ଅନୁଷ୍ଠାନ ପାଇଁ ଏକ ଗର୍ବର ବିଷୟ, ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ଆମନ୍ତ୍ରିତ କରିବି ଆହ୍ଲାଦିନୀ ଶ୍ରୀମତୀ ଆହ୍ଲାଦିନୀ ବେହେରା ମହୋଦୟଙ୍କୁ, ଅତି ସଂକ୍ଷେପରେ 2 ମିନିଟ୍ ଭିତରେ ଅଭିଭାଷଣ ରଖିବେ। ସରପଞ୍ଚ ସାର ମହେଶ୍ୱର, ବରଗାଁ ପଞ୍ଚାୟତର ପଡ଼ୋଶୀ, ଯେତେବେଳେ ଏଇ ସ୍କୁଲଟା ହେଲା ସେଇ ସାର ମହେଶ୍ୱର, ଫୁଟପିଚ, ରଜାପଡ଼ା, ଘରଦରା, ଏସବୁ ଗାଁକୁ ନେଇ ସ୍କୁଲଟା ହେଇଥିଲା। ଆଜି ସେଇ ସାର ମହେଶ୍ୱର ସରପଞ୍ଚକୁ ଆମେ ପାଇଛୁ, ତାଙ୍କଠୁ 2 ମିନିଟ୍ ଭିତରେ ଅନେକ କିଛି ଶୁଣିବୁ। ଆଜିର ଏହି ଜୟ କିଷାନ ଉଚ୍ଚ ବିଦ୍ୟାଳୟରେ ଉପସ୍ଥିତ ଥିବା ଆମର ସମ୍ମାନୀୟ ଅତିଥି ଶ୍ରୀ ରାଜେନ୍ଦ୍ର ସାର ଏବଂ ଉପସ୍ଥିତ ଆମ ଦୁଃଖ ସୁଖର ସାଥୀ ଅଧିରାଜ ପାଣିଗ୍ରାହୀ ସାର ଏବଂ ଆମ ଚିତ୍ତରଞ୍ଜନ ଦା ଏବଂ ଉପସ୍ଥିତ ଥିବା ସମିତି ସଭ୍ୟ ଏବଂ ଉପଧ୍ୟକ୍ଷା ଏବଂ ଅଧ୍ୟକ୍ଷା ମହୋଦୟ ଏବଂ ମୋର ସରପଞ୍ଚ ମହୋଦୟ, ସମସ୍ତ ଭଦ୍ରମଣ୍ଡଳୀ ଏବଂ ଏଇ ସ୍କୁଲର ସମସ୍ତ ଶିକ୍ଷକ ଶିକ୍ଷୟିତ୍ରୀ ଏବଂ ଆମ ସମସ୍ତ ଏ ସ୍କୁଲର ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋର ନମସ୍କାର, ଧନ୍ୟବାଦ। ଆଉ ବିଶେଷ କିଛି କହେ ନାହିଁ, ଏତିକି କହିକରି ମୋର ବକ୍ତବ୍ୟ ବିରାମ ଦେଉଛନ୍ତି, ଧନ୍ୟବାଦ। ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ, ଆମେ ମଧ୍ୟ ବହୁତ ଦୁଃଖୀ, କାରଣ ସମୟକୁ ଦେଖି ଆପଣଙ୍କୁ ଆମେ କ୍ଷମା ଚାହୁଁଛୁ। ଆମେ ମଧ୍ୟ ଯେହେତୁ ଆପଣ ନିଜେ କହିଗଲେ ମୋତେ ବହୁତ କିଛି କହିବା, ଆମର ଅନୁରୋଧକୁ ସେ ରକ୍ଷା କଲେ, ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ମ୍ୟାଡମ୍। ଆସନ୍ତୁ, ଏଇ ଅଞ୍ଚଳର କହିଲେ ଭୁଲ ହେବ, ସମଗ୍ର ଓଡ଼ିଶା ସୁପରିଚିତ ସମସ୍ତଙ୍କର ଅତି ପ୍ରିୟ ଆମର
आज जो गर्व एवं गौरव ओडिशा माटी जो चर्चित चेहरा राज्य सरकार वरिष्ठ मंत्री उपस्थित थे श्री बसंत पंडा महोदय अमर गहन उपस्थित फरियाल पंचायत समिति अध्यक्षा पुष्पांजलि नंद महोदय आम गहन उपस्थित फरियाल पंचायत समिति उपाध्यक्ष गौतम तांडी महोदय आम गहन उपस्थित आम जिला परिषद चित्तरंजन बाबू आम भोई बाबू बरगा समिति सभ्य खुदपेश सरपंच चन्मयेश्वर सरपंच एवं जांग नेतृत्व में आज कार्यक्रम आयोजन होते मंच परिचालना होचे गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन रो सभापति रण बाबू मो सम्मुखर उपस्थित थिवार समस्त छात्र छात्री माने एवं जांगर अनुकूल्य रे जांगर अक्लान परिश्रम रे आज गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन आम पालन करमुनी कमिटी जहां आम पुरातन छात्र संसद कौचु संग्राम परिश्रम आज समस्त एकत्रित होकर आज गोल्डन जुबली कार्यक्रम के आपण मैंने गोटे सफल रूपायन दे बोधे आपण मान भल पेवरटा आपण मान स्नेह श्रद्धा विद्यालय प्रति लगाव विद्यालय प्रति भरसा एवं विश्वास आज इंद्र भगवान भी बोधे फेल मारिगले आपण सामने हार मानिगले आज वर्षा के बंद से भाई मान के पुरातन छात्र छात्री जेन मैंने भी अच्छा समस्त के ऐतिहासिक कार्यक्रम आज आपने हाथे नहीं बहुत परिश्रम आज जहां भी देखुवे मंच जहां सब कार्यक्रम देखुन आपश्रम आज हेपारे मुझे आपको मंच तरफ मोर तरफ बहुत बहुत कृतज्ञता दौचे धन्यवाद दौचे मो सम्मुखे बस समस्त भद्र मंडल सांबादिक बंधुगण प्रेस मीडिया समस्त कर्मकर्ता आम पुलिस बाहन समस्त बंधु मैंने समस्त आज गोल्डन जुबली कार्यक्रम मुझे आपण मान अभिनंदन जनाऊे स्वागत जनाऊे 50 वर्ष गोटे लंबा इतिहास 1972 मसीह से शुभ संध्या जो मैंने अंचल शिक्षा विकास जो मान अक्लांत परिश्रम जो मान दूरदृष्टि ए माटीर बुद्धिजीवी आईनजीवी ए माटीर वरिष्ठ नेतृत्व मान उद्यम रे ए अंचल शिक्षा 1972 मसीह जो मैंने गहन अच्छा जो मैंने गहन नहांती मंच तरफ निश्चित रूप से कृतज्ञता देवी ओडिशा मानचित्र रे नुआपड़ा मानचित्र रे बरगा अंचल शिक्षा विकास आपण मैंने जो स्वप्न देखी से स्वप्न तार 50 वर्ष पालन अवसर में आज निश्चित रूप से जो छोटिया मंजी टी बरगा हाईस्कल रूप से जो मंजीटा को तोपी नहीं से मंजी आज गोटे विशाल वृक्ष में परिणत हो 25-50 वर्ष भितर हजार प्रतिपादन करा आम समस्त गोटे गर्व एवं गौरव समय जो 50 वर्ष गोटे पालन करवाटा 50 वर्ष गोटे लंबा इतिहास लंबा माइल खुंड को अतिक्रम कर समस्त एकत्रित आज तार गौरवान्वित गौरवमय समय ये समय समस्त मिले आज हेपर जो 75 वर्ष आम पालन करबू गौतम बाबू भाषण में कहते स्कूल से पुरातन छात्र आज बहुत पुरातन छात्र स्कूल जे माने कि समाज के निर्माण कर स्कूल रू बाहर आज बहुत क्षेत्र किए बहुत बड़ बड़ पदवी राज्य बहुत बड़ बड़ पदवी में अच्छे किए सेंट्रल गवर्नमेंट अच्छे किए समाज निर्माण में अच्छे किए राष्ट्र निर्माण में अच्छे आपण मान भूमिका ए अंचल जेम स्वप्न देखी आम पूर्व पुरुष मैंने विद्यालय आरंभ करते आज निश्चित रूप से साकार होचे
छोटिया हाईस्कुल जिते आरंभ होता शिक्षा विकास हमार और स्कूल रेपे उन्नति हवार कथा निश्चित रूप से आज जहां हेडमास्टर आज्ञा कहते बहुत गुड़ा कार्यक्रम बाकी अच्छे आम अंचल दायित्व जेहेतु नहीं समस्त दायित्व है स्कूल रूत्र उन्नति कमना करवार रक्षणबेक्षण करवार आहरी जहां भी काम बंची जाइए फाइव टी जहां काम हो जहां काम बंची जाइए मुझे निश्चित रूप से प्रतिनिधि हिसाब से आज दायित्व दौचे पवित्र दिवस हाईस्कुल अर्थ के बाधक नहीं है आपण मान मनोबल के देखिए आज मोर मनोबल दृढ़ हो स्कूल उन्नतिकरण जहां दरकार स्कूल गोटे चिठा प्रस्तुत करबू तालिका प्रस्तुत करबु एवं गुटे पर गुटे कार्यक्रम हाथी देव आज गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन जिते धन्यवाद देवी मोर पूर्वतन छात्र छात्री मान बड़ भाई मान के मोर बड़ बंधु मान के मोर सांग मान के समस्त के विशेष कर महिला मैंने आज आई मैंने स्कूल आज पाठ पढ़ी बाहर के जाते आज समस्त एकत्रित आपण मान तरफ मुझे आपण मानक आम गोल्डन जुबली आम सुवर्ण जयंती पालन करमु सुवर्ण जयंती बहुत धूमधाम पालन हो जा दुई दिन पर स्कूल को जिते आसबु आमर आगामी पीढ़ीर भविष्य मैंने पठावे जे स्कूल गोल्डन जुबली तो कार्यक्रम है कि गोल्डन जुबली चिन्ह कहीं गला स्कूल गोटे बहुत बड़ कार्यक्रम है कि स्कूल गोल्डन जुबली ना आपने कण निर्माण कले प्रश्न निश्चित रूप से आगामी दिन में आपण मान भविष्य मैंने जो मैंने स्कूल आगामी दिन में बाहर से प्रश्न करेंगे से गोल्डन जुबली कमिटी सहित आलोचना करी मंच रूप विधिबद्ध भाव में घोषणा करुचे गोल्डन जुबली आपण मान ना पुरातन छात्र छात्री मान ना आलुमनी कमिटी ना गोटे आलुमनी भवन बरगा हाईस्कल जय किसान विद्यालय गोटे ऑडिटोरियम जेने की 500 रु हजार छात्र निजर कार्यक्रम करें पढ़ी पारे स्तर वर्ष जिते पालन हवा गोटे बिल्डिंग तैयारी करें गोटे कम्युनिटी हल कि आम ना दे पार्बु आलमुनी हल नाम नामित करोषणा कर बहुत जल्दी तार कार्यक्रम आरंभ हवा हेडमास्टर आज्ञा जहां कही हेडमास्टर आज्ञा जहां कही स्कूल रोटे मिनी स्टेडियम पाचेरी निर्माण से दायित्व आम निश्चित रूप नौ भाग्य आज मान्यवर मंत्री और मान्यवर मंत्री खाली मंत्री नहीं से आपण मैंने जानते से हूं ओडिशा सरकार वरिष्ठ मंत्री जेनटा कि योजना और समन्वय विभाग मंत्री आपण मैंने जानते योजना और समन्वय विभाग सब विभाग हिसाब किताब सब विभाग फाइल जरिया जदि मान्यवर मंत्री चाहे स्कूल रे सुनार अक्षर में लिखा हुआ बड़ कथा नहीं राज्य सरकार प्रतिनिधि जान राजेन्द्र धोलकिया महाशय मंत्री जिते नेता जे प्रमुख नहीं से आम अंचल बड़ भारी समाजसेवी ना आम अंचल गोटे बड़ दाता हिसाब से परिचित मुझे मंच बहुत बहुत धन्यवाद दौड़े मो विधानसभा जिते भी जेन स्कूल जिते भी जेन कार्यक्रम मुझे पैसा मांगी जाए मोर विधायक हालांकि हाथ कभी खोला नहीं मुझे मिसिकर आम निश्चित रूप से गोटे मिनी स्टेडियम गोल्डन जुबली कार्यक्रम के आगामी दिन में स्वर्ण अक्षर में आम लिखवार प्रयास करूँ जेनटा कि आम अक्लांत परिश्रम मोर बंधु मान मोर बड़ भाई मान मोर बड़ भौणी मान समस्त परिश्रम आज बहुत खुशी लगला जिते चांदा होता कलेक्शन होता एत बाहर स्टूडेंट मैंने किए 500 टाइम किए 1000 टाइम किए 5000 टाइम किए पड़े जदि गोटे गोल्डन जुबली बहुत भव्य हिसाब से पालन होते बरगा हाईस्कल में पालन होती कि श्रेय आपा एवं आगामी दिन छात्र छात्री मैंने स्तर वर्ष पालन करबो आपण मैंने गोल्डन जुबली के निश्चित रूप से मन रखे बरगा माटी गोटे पवित्र माटी कला संस्कृति माटी साहित्य संपद माटी ये माटी ने जिते बड़े भी आम भितर छोट छोट कथा के नहीं मनातर मतांतर हेसी कितु जिते बड़े बरगार जेन कार्यक्रम भी हेले आम भितर सब मनातर मतांतर के आम भूली जाकर आम एकत्रित
आम कार्यक्रम को सफल कर पहरी बेले आई अनुरोध करी ये कार्यक्रम आम समस्त आज देखकर मोर छाती बहुत हृदय भितर मुझे कहचे मत आज बहुत खुशी लगला जेन मैंने पहरी ने जिते एक्टिव बचीते आज तार आहरी ज्यादा आसिक दुई दिन है अपन परिश्रम आज एत सुंदर आयोजन आपने कर श्रेय आपको दौचे बरगार उन्नति आज बहुत कथा तो थी समय बहुत कम मानव मंत्री के जीवार अच्छे नुआपड़ा कार्यक्रम आगे अच्छे मुझे गोटे मिनट में मोर बक्तव्य शेष करी आपण मान कमेंट रूम जो बसुल आम बंधु आम सन्धी इन्हें प्रस्ताव देते गोटे ब्रिज कथ कहते मुझे जनईदेवाई चाहे बरगामवासी के आपण बहु प्रतीक्षित ब्रिज जेटा कि डमझेर कनेक्टिविटी हाँ बरगा के से ब्रिज रेडर प्रोसेस हो सारी बहुत जल्दी टेंडर बाहर विजु से पैसा एलट हो सारी से कार्यक्रम हे और बरगारु आपण पर्यत प्रधानमंत्री सड़क योजना गोटे पंचायत रू आउ गए पंचायत के कनेक्टिविटी प्रस्ताव देचु बरगार सामूहिक विकास आम समस्त लक्ष्य ये स्कूल जिते बड़े 5G कार्यक्रम होता मुझ 10 लाख टंका मोर विधायक पांठि बिल्डिंग देखिली आलमुनी पैसा के बरगा हाईस्कल आपण मान पैसा के बाधक नहीं है स्कूल जहां सब कार्यक्रम थी आलमुनी कमिटी के आज मुझे अनुरोध करुचे जे खाली 50 वर्ष पूर्ति अवसर में आपण मिश्रम सरी नहीं जाए ये स्कूल उत्तर उन्नति कामना करवार लगे आलमुनी कमिटी आज अच्छे काली आगामी दिन में भी आलमुनी कमिटी हाँ आलमुनी कमिटी गोटे एडवाइजर हिसाब से मुझे काली विधायक शिक्षार विकाश शिक्षार प्रगति आम समस्त लक्ष्य आम अंचल शिक्षार विकास हेल्ले आम अंचल विकास हवा आपण मान समस्त आज पवित्र उत्सव में पुणी थे अभिनंदन दौचे आपण मान आशीर्वाद से विधानसभा के जीवार आपण मैंने सुजोग देते विधानसभा गुटे पर गुटे अंचल फटिक्षा मजुरी आरंभ कर जलसेचन आरंभ कर अंचल विकास कथा आपण मान स्वर के जड़े विचक्षण राजनीतिज्ञ यही गोल्डेन जुबली सार्थकत आपण हाथ निरवच्छिन्न भाव रही आपण प्रत्यक्ष भाव में परोक्ष भाव में आपको वक्तव्य गोटे कथा शुणी देखिपरी 75 वर्ष को से आशा रखिले बास्तविक आज मुझे आरंभ कही उद्यापन उत्सव हूँ एक शपथ ग्रहण उत्सव एक वज्र प्रतिज्ञा कर उत्सव आज आम प्रतिज्ञा करवा केवल से प्रतिज्ञा अतिथि मान शुणा ना अतिथि मान प्रतिज्ञा आम खुशी हम ना ये उपस्थित थी आलुम जो भाई एमएलए सार जो कहीगले उपस्थित थी अनुरोध करेंगे से आलुम आसत वर्षा आरंभ जो प्रकार वर्षा है से समय आम जो अतिथि मान को आम जो परिचय प्रदान करने कथा मुझे केवल संक्षेप में कही आम जिते सब अतिथि पाई आज मंच में गरिमा को वृद्धि कर उत्सव रही थी नाम ही परिचय किंतु पाग अनुकूल हो जाए आज मुझे मुख्य अतिथि को ये नवेदन देवे किंतु जदि इतिहास को जीवर छात्र जीवन को जीवा आम जो व्यक्तिगत जीवन को देखा तो होंगे मानव सेवार जड़े प्रति जीवन में प्रत्येक पदक्षेप देखि से आई कैंप हो से दुखी गरीब मान सेवा हो से मेडिकल कौन असुस्थ लोक को मेडिकल सेवा पहुंचवा हूँ हाथ सब थाए से जड़े व्यक्तित्व आज कैबिनेट मिनिस्टर हिसाब से आज ओडिशार गर्व एवं गौरव को वृद्धि करते आज आम मुख्य अतिथि भाव में पाई आसतु आमंत्रित करवा एक जोरदार करताली स्वागत करवा किसी शुणा सार अनुरोध करेंगे मुख्य अतिथि श्रीयुक्त राजेन्द्र कुमार गढ़ शपथ करवा कथा आम तुम तो किसी मागवा जहां मोर सांग मोर भाई लोकेश मेहर से जिते बेले अभिभावक जो भाषण रखुले से समय माइक असुविधा थी हे तो सार जापे कि आम मिनिस्टर पाखे किसी मागवा सर अनुरोध करी आप वक्तव्य कर सर
शैणु जयंती अवसर में मंच में आसी कार्यक्रम अध्यक्ष महोदय कई अंचल लोकप्रिय विधायक मुख्यमंत्री श्री अधिराज पाणिग्रे महोदय सम्मानित मंच समस्त परिचय भाई पूर्वता मुख्यमंत्री सामने उपस्थित समस्त शिक्षा प्रेमी बंधु अभिभावकगण स्कूल छात्र छात्री नुआ एवं पूर्वतन यही स्वर्ण जयंती उपलक्षे विभिन्न जगह आसिक कार्यक्रम सामिल इलेक्ट्रॉनिक प्रेस मीडिया बंधु समस्त को सर्वप्रथम आज का स्वर्ण जयंती अवसर उपलक्षे हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन जनाऊ मोर बेसी विशेष करवाक नुहे मुख्यमंत्री समस्त स्वर्ण जयंती उपलक्षे अनेक कथा कही सारी और मोर भी काम उपरे विश्वास जनता के आम ओडिशा मुख्यमंत्री नवीन पटनायक कथा कम काम बेसी सही भलिया आम भी अनुसरण करूचु मोर भी काम उपरे विश्वास और आजिकार महोत्सव या कार्यक्रम सांस्कृतिक कार्यक्रम देखा प्राय समस्त लोक मैंने उपस्थित हो सारी और मन मन भावुवे वर्षा तो बंद हो गला नेता मान भाषण के भी बंद होगा और आम आम सांस्कृतिक कार्यक्रम देख कितु मुख्य अतिथि हिसाब यह निमंत्रण अनेक आवेदन शिक्षा उन्नति आम समस्त प्रतिनिधि मानला मुझे पंचम क्लास से पाठ पढ़ू दस वर्ष मोर बयस मुझे सरस्वती पाठशाला पाठ पढ़ू खरा दिन तो छुट्टी होता जेन दिन वर्षा है से दिन स्कूल छुट्टी से दिन मुझे संकल्प नहीं दस वर्ष बयस सार्वजनिक जीवन में आसवि शिक्षार उन्नति पहला मोर पहला कर्तव्य रु 1992 रे जेबे करियर एनएससी रो चेयरमैन हेली पहला चेयरमैन हेला संगे संगे खरिया रोड रो 17 वार्ड रो 23 टा स्कूल पूरा स्कूल को जीर्णोद्वार विधायक हेला परे प्रथम जेबे 2004 रे विधायक हेली सुजोग पाइली आओ अधिक शिक्षा रो उन्नति नुआपड़ा रे आणबा पाई काहेकि देखुली कोस्टल बेल्ट जब कि गोटे गोटे पंचायत तीन हाईस्कल आम अनेक पंचायत हाईस्कल मु 22 पंचायत एका समय जिलार मुख्यमंत्री को प्रथम विधायक है संगे संगे आवेदन देली और एका समय नुआपड़ 22 पंचायत प्रथम हाईस्कल 50-50 लक्ष टकर बिल्डिंग शिक्षार उन्नति पांचटा ओएबी आदर्श मॉडल विद्यालय एक समय पांचटा ब्लॉक मॉडल डिग्री कॉलेज पॉलिटेक्निक कॉलेज एकलव्य मॉडल स्कूल जब 2009-10 सुजोग पाइली हजारे हॉस्टल जब घोषणा कले मुख्यमंत्री नवीन पटनायक हजारे हॉस्टल निर्माण होगा से समय आम माननीय विजय बढ़िया स्वर्गीय से आम मंत्री आदिवासी मंत्री थे संगे संगे नुआपड़ा 100 हॉस्टल लिस्ट देनी जिलापाई और एक समय 100 हॉस्टल देला और आज 10,000 छात्र छात्री मैंने से मामले में शिक्षा अर्जन कर तो शिक्षार उन्नति नुआपड़ा नेशनल कॉलेज मात्र आर्ट्स कॉलेज ताको आज बीकॉम बीएससी ओपन इग्नो यूनिवर्सिटी भाया अनेक शिक्षा अनुष्ठान अनेक कार्यक्रम शिक्षा कर शिक्षार उन्नति जहां भी जिला हो परिवार हो के आपनकर पंचायत हो कि ब्लॉक हो शिक्षार उन्नति पचपटे ही पूरा आम अंचल विकास मापदंड रही तो आम जहां कर्तव्य रही प्रतिनिधि हिसाब से शिक्षार उन्नति आम प्रथम लक्ष्य नुआपड़ा जिला अनेक शिक्षा अनुष्ठान जहां भी संभव हो पार्ला यही मोर कार्यकाल अनेक शिक्षा अनुष्ठान को आम नुआपड़ा जिले सुजोग आम
আমার প্রতিভাবান ছাত্র ছাত্রীমানঙ্কু দেবি। সঙ্গে সঙ্গে ওড়িশার মুখ্যমন্ত্রী নবীন পট্টনায়কু ধন্যবাদ দেবা। শিক্ষা সঙ্গে সঙ্গে খেলভূমি যা গুরুত্ব দৌছ। আজ দ্বিতীয় থর ওয়ার্ল্ড কপ হকি আয়োজন করবা মজাক নুহে। যেবে ভারতবর্ষর 36টা রাজ্য 36টা মুখ্যমন্ত্রী মনা করদেলে হকিকে স্পন্সর করবা পাইঁ, যাহাকি গোটে থর আমার লোকপ্রিয় খেল থিলা তাকে পুনর্জীবিত করবা পাইঁ সে যেবে মনা কলা পরে নিজে আগেই আসলে 100 কোটি টঙ্কা খরচ করে দুইটা টিমকে ট্রেনিং দেলে। আর গত অলিম্পিক আপনি জানিছেন অলিম্পিক 41 বর্ষ পুরুষ হকি টিম পদক দেখি আসলে অলিম্পিক রে, এবং মহিলা টিম অলিম্পিক র ইতিহাস রে প্রথম থর সেমিফাইনাল পর্যন্ত হয়েছিল। দ্বিতীয় থর ওয়ার্ল্ড কাপ আয়োজন হেলা আসলে গোটে ঘর তৈরি হয়ে 15 মাস গোটে বিশ্ব স্তরীয় 20,000 ক্ষমতা বালা 200 কোটি টঙ্কা খরচ করি করি সরকার পাই গোটে চ্যালেঞ্জ ছিলা। গোপ মানে হসু থিলে ফোন করলে হি আপন মানে চাকরি পাইবে এটা নুহে। শিক্ষা সঙ্গে সঙ্গে যিয়ে বি প্রতিভাবান খেলাড়ি মানে ওড়িশা পাই পদক আনিবে যেউ বি খেলবে তাকে সিধা সলখ সরকারি চাকরি রে স্থান দিয়া যিবা। এটা শিক্ষা সঙ্গে সঙ্গে মু নিবেদন করিবে আপন মানে খেল প্রতি গুরুত্ব দেবে বেশি বিশেষ লোক কই করে। আজ যাহা নিবেদন ছিলা মুবি যেবে মন্ত্রী হলে মন্ত্রম স্কুল ছিলা আপনার নুয়াপড়া জেলার 45টা আশ্রম স্কুল সেনে সিনাপালি বোর্ডর ফরিয়ার আপন মানে জানি দিবে দেখি দেবে ও পহেলা গস্ত কলি 45টা আশ্রম স্কুল কেনে এডিশনাল ক্লাসরুম কেনে ডাইনিং হল কেনে টয়লেট রে ইলেকট্রিক পিবা পানি ও সুবিধা কার্যক্রম গ্রহণ করা। এবে বি আপনার 5টি রে আজ মু কলেক্টর মত লিস্ট দেইছন 42 আমার স্কুল নুয়াপড়া জেলার সিনা 5টা ব্লক র যাকি 5টি রে অন্তর্ভুক্ত হই পারু নাই তার কারণ হচ্ছে যে সেনে এডিশনাল ক্লাসরুম নাই। এবে মোট বিভাগ তরফ র মোর আইডিয়া ফান্ড র এবে 45 সঙ্গে সঙ্গে আউ যা মা কু যেতে কলেজ স্কুল অনুষ্ঠান ও বলি থিনি যা যা জেন জেন বি মানে শিক্ষা পাই এডিশনাল ক্লাসরুম যা সুবিধা কইতিলে পাখা পাখি বোধমে যা কইতিলে এবং মুখ্যমন্ত্রী যা নিবেদন করিছন ইনে গোটে স্টেডিয়াম নির্মাণ করবা পাই এবং যা সঞ্চালন কমিশন কৌছিলে আপন শুনিছিলে যে মোর বিলকুল ধ্যান আছে মুখ্য অতিথি কো সেটি পাই ডাকা হুয়ে কি কানা আমি তাঙ্কু তু নেই পারিবা সেটা মু নোট করিছি। আর দুইটা এডিশনাল ক্লাসরুম পাই 10 লক্ষ টঙ্কা এবং মিনি স্টেডিয়াম নির্মাণ করবা। আগামী দিনরে সবলে থাও আপনাদের বহুত ধন্যবাদ আপনাদের বক্তব্য পাই আসন্তু বর্তমান আমন্ত্রিত পরিবার আজির শ্রীযুক্ত গোবিন্দ বিহারী বারিক মো গাঁর মো পঞ্চায়েতর যে সরপঞ্চ এবং এই গোল্ডেন জুবলি সেলিব্রেশন কমিটির যে প্রেসিডেন্ট তাকে মো আমন্ত্রিত করবি সভাপতি অধ্যক্ষ অভিভাষণ পাই আজিকার সভারে উপস্থিত থাকা মুখ্য আকর্ষণ আমার রাজেন্দ্র ঢুলকিয়া মন্ত্রী মহোদয় তথা আমার সম্মানিত অতিথি ব্লক চেয়ারম্যান অধ্যক্ষ মহোদয় সম্মানিত অতিথি উপাধ্যক্ষ মহোদয় গৌতম তাণ্ডি জেলা পরিষদ জোন রীতরঞ্জন বেহেরা এবং মোর গুরুজন বৃন্দ এবং পঞ্চায়েতর সমস্ত মা ভৌণী স্কুল ছাত্রছাত্রী সমস্ত নমস্কার অভিনন্দন। আজ অত্যন্ত গর্বিত গৌরবান্বিত যে আজ আম গহনরে মো পূর্বতন বন্ধু মানুষ ভেটি পারি যাকে আমি সৌভাগ্য সমস্ত সেমিটি তাঙ্কর পুরাতন বন্ধু মানুষ আজ ভেটি পাই আশেষ কিছু কবি না সংক্ষেপে কে কুযাই আনন্দিত এবং গর্বিত যে আমি যা যেতদূর যা সম্ভব সাহায্য পাই ভেটিছু সমস্তে মুক্ত হস্তরে আমি
ଅଧିକାର ମୁଖ୍ୟ ଅତିଥି ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ରାଜେନ୍ଦ୍ର ଢଲକା ମହୋଦୟ ଆମ ଘରକୁ ବିଦାୟ ନେବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି। ଆପଣ ତାଙ୍କର ବାକ୍ୟକୁ ଦେଖିପାରିଥିବେ, ସେ ବାସ୍ତବିକ ଥକି ଯାଇଛନ୍ତି ମଧ୍ୟ, ତେଣୁ ସେ ଶୀଘ୍ର ମିଟିଂ ପୂର୍ବରୁ ଯିବା ପାଇଁ ଅନୁରୋଧ କରୁଛନ୍ତି। ଆସନ୍ତୁ, ଆମେ ତାଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଅର୍ପଣ କରିବା ଏବଂ ମୁଁ ଅନୁରୋଧ କରିବି କମିଟିର ସଭ୍ୟମାନଙ୍କୁ ଯେ ତାଙ୍କ ପାଇଁ ଆମେ ଯେଉଁ ଏଜ୍ ଏ ଟୋକନ୍ ଅଫ୍ ଲଭ୍ ଆଣ୍ଡ ଆପ୍ରିସିଏସନ୍ ଅଛି, ଆମେ ତାଙ୍କୁ ପ୍ରଦାନ କରିବା। ଦୂତୀବାହନ କଲାମ, ଦୀନବନ୍ଧୁ ସବର, ରଞ୍ଜିତ ମହାରଥା ଏବଂ ଅଜିତ କୁମାର ସବର, ଏଇ ଯୋଉ ମୁଁ ଡାକିଲି ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମଞ୍ଚ ଉପରକୁ ଆସିବେ ଏବଂ ମୁଖ୍ୟ ଅତିଥିଙ୍କୁ ଏବେ ମେଣ୍ଟ ପ୍ରଦାନ କରିବେ। ଦୀନବନ୍ଧୁ ସବର, ଯିଏକି ଅନୁଷ୍ଠାନ ଜଣେ କୃତି ଛାତ୍ର, ଅଜିତ ସଭାସନ୍ଧୁ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ସାର୍ ଆପଣଙ୍କୁ, ଆପଣଙ୍କର ବ୍ୟସ୍ତତା ଭିତରେ ଆପଣ ଆମ ଗହଣରେ ବହୁତ ସମୟ ଆମ ଗହଣରେ ଆପଣ ବିତେଇଛନ୍ତି, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର କଥା ଆପଣଙ୍କୁ କହିଛ ଆମକୁ କହିଛନ୍ତି ଏବଂ ଆମର ଯୋଉ ଦାବି ଥିଲା ତାକୁ ମଧ୍ୟ ପୂରଣ କରିଛନ୍ତି। ତେଣୁ ଆଉ ଥରେ ଅନୁଷ୍ଠାନ ତରଫରୁ ଆପଣଙ୍କୁ ଶତ ଶତ ଧନ୍ୟବାଦ ଅର୍ପଣ କରୁଛି, ସାଧୁବାଦ ଜ୍ଞାପନ କରୁଛି। ମୁଁ ଅନୁରୋଧ କରିବି କମିଟିର ସଭ୍ୟମାନଙ୍କୁ ଦୟାକରି ଗେଟ୍ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ, ତାଙ୍କର ଗାଡ଼ି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସିଅପ୍ କରିବା ପାଇଁ ଯାଆନ୍ତୁ ପ୍ଲିଜ। ଆମର ଏହା ହେଉଛି ଆମର ପରମ୍ପରା, ଆମେ ଅତିଥିଙ୍କୁ ଷ୍ଟେସନ୍ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଛାଡ଼ିଦେବା, ଗେଟ୍ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଛାଡ଼ିଦେବା, ଏହା ହେଉଛି ଆମର ଏକ ଧର୍ମ, ଆମର ପରମ୍ପରା, ଆମର ସଂସ୍କୃତି। ତେଣୁ ମୁଁ ଅନୁରୋଧ କରିବି କମିଟିର ସଦସ୍ୟମାନଙ୍କୁ ଦୟାକରି ମୁଖ୍ୟ ଅତିଥିଙ୍କୁ ତାଙ୍କର ଗାଡ଼ି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦୟାକରି ଛାଡ଼ି ଦିଅନ୍ତୁ, ତାଙ୍କୁ ସିଅପ୍ କରିନିଅନ୍ତୁ। କଥାଟି ଅଛି ଜୀବନ ମିଳିଲା ଭାଗ୍ୟ କି ବାତ ହେ, ମୃତ୍ୟୁ ହୋନା କାଲ କି ବାତ ହେ, ଆଉ ମୃତ୍ୟୁ କେ ବାଦ ଜୀବିତ ରହନା ଏ କର୍ମ କି ବାତ ହେ। ଯୋଉ ମହାନ ବ୍ୟକ୍ତିମାନେ, ଯୋଉମାନଙ୍କର ତ୍ୟାଗ, ଯୋଉମାନଙ୍କର ବଳିଦାନ, ଯୋଉମାନଙ୍କର ତପସ୍ୟା, ଯୋଉମାନଙ୍କର ସଂଘର୍ଷରେ ଆମେ ଏଇ ଅନୁଷ୍ଠାନଟି ପାଇଛୁ, ସେମାନେ ଆଜି ଆମ ଗହଣରେ ନାହାନ୍ତି। ସେହିମାନଙ୍କ ପ୍ରତି ଆମେ ଶ୍ରଦ୍ଧାଞ୍ଜଳି ଜ୍ଞାପନ କରୁଛୁ। ଅନେକ ଶିକ୍ଷକ, ଅନେକ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ ଆମ ଗହଣରେ ଆଉ ନାହାନ୍ତି, ସେମାନେ ଆଜି ଅନ୍ୟ ଏକ ରାଜ୍ୟରେ ସେମାନେ ଅଛନ୍ତି, ଆକାଶରେ ଅଛନ୍ତି, ସ୍ୱର୍ଗରେ ଅଛନ୍ତି ଏବଂ ସେମାନେ ଆମର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକୁ ଆଜି ଦେଖୁଛନ୍ତି ଏବଂ ଆମକୁ ଆଜି ଆମ ପାଇଁ ତାଙ୍କର ବାର୍ତ୍ତା ମଧ୍ୟ ଦେଉଛନ୍ତି। ଆମକୁ ସେମାନେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ସେହି ପାରିରେ ଥାଇ ମଧ୍ୟ ଆମ ପ୍ରତି ତାଙ୍କର ସହାନୁଭୂତି ନିଶ୍ଚୟ ରହିବ, କାରଣ ପୂଜ୍ୟ ପୂଜା ଏବଂ ଯେଉଁ ଅଛି ଦିବଙ୍ଗତ ମାନଙ୍କର ପୂଜା କରିବା ଆମ ହେଉଛି ସଂସ୍କୃତି। ଆସନ୍ତୁ ଶ୍ରଦ୍ଧାଞ୍ଜଳି ପାଇଁ ଶ୍ରଦ୍ଧାଞ୍ଜଳି ସ୍ୱରୂପ ଯେଉଁ ଆମେ ପେମେଣ୍ଟ ପ୍ରଦାନ କରିବୁ, ମେନିଗତମ ସବର, ମେନିଗତମ ସବର ତାଙ୍କର ପ୍ରତିନିଧି ଅଛନ୍ତି କ୍ଷୀରସିନ୍ଧୁ ସବର, ତାଙ୍କୁ ମୋ ମଞ୍ଚକୁ ଆମନ୍ତ୍ରିତ କରିବି। କ୍ଷୀରସିନ୍ଧୁ ସବର, ଟିଗମନ ସବରଙ୍କର ସରସ୍ୱତୀ ସବର ମଞ୍ଚକୁ ମୁଁ ଆମନ୍ତ୍ରିତ କରିବି। ଅଲେଖ ପାରିକର
ରିତିଶ ପାରିକ ତାଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ମୋ ମଞ୍ଚକୁ ଆମନ୍ତ୍ରିତ କରୁଛି। ନିକେତନର ତାର ପିଲା ଏଇନା ଏବଂ ମନୋରଞ୍ଜନ ପଟ୍ଟନାୟକର ସେ ଆସିକି ଯୋଉ ଆମର ସାର ଥିଲେ ସେ ମଧ୍ୟ ଏଇ ଅଳ୍ପ ଦିନ ତଳେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋ ମଞ୍ଚକୁ ଏକା ସାଙ୍ଗରେ ଆମନ୍ତ୍ରିତ କରୁଛି। ଦୟାକରି ମଞ୍ଚକୁ ଆସିବେ ଏବଂ ଅନୁରୋଧ କରିବେ ଏମଏଲଏ ସାରଙ୍କୁ। ଏହି ଶ୍ରଦ୍ଧାଞ୍ଜଳି ସ୍ୱରୂପ ଆମେ ପେମେଣ୍ଟ ପ୍ରଦାନ କରିବୁ। ଅନୁରୋଧ କରିବି ଆଜିକାର ମୁଖ୍ୟ ବକ୍ତା ମୋହନ ପାଣିଗ୍ରାହୀ ନିକେତନ ସଭାଙ୍କ ପାଇଁ ଆମ ଗାଁରେ କ୍ଷୀର ସିନ୍ଧୁ ସଭା ରହୁଛନ୍ତି। ଶୀଘ୍ର ଭଲେଣ୍ଟିୟର୍ସ ପ୍ଲିଜ୍ ଆମର ଶୀଘ୍ର ରେଡି କରନ୍ତୁ। ଅନୁରୋଧ କରିବି ନିତେଶ ବାରିକୁ ମଞ୍ଚକୁ ଆସିବେ। ନିତେଶ ବାରିକ ଅନେକ ବାରିକଙ୍କର ପ୍ରତିନିଧି ନିତେଶ ବାରିକ ଦୟାକରି ଶୀଘ୍ର ଆସନ୍ତୁ। ପ୍ରଦ୍ୟୋତ ଗୋଟଙ୍କୁ ଡାକିବେ ମଞ୍ଚ ଉପରକୁ। ପ୍ରଦ୍ୟୋତ ଗୋଟ ମନୋରଞ୍ଜନ ପଟ୍ଟା ସାର୍ଙ୍କର ତାଙ୍କର ଯୋଉ ସ୍ମୃତି ପାଇଁ ଆମେ ଯୋଉ ଦଉଛୁ ମେମେଣ୍ଟ ଗ୍ରହଣ କରିବେ ପ୍ରଦ୍ୟୋତ ଗୋଟ। ନିତିଶ ବାରିକ ଆସିଲେ କି ନିତିଶ ବାରିକ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ସାର୍, ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ବଢିଆ ଶାଢ଼ୀ ନିତେଶ ପାରିକ ଦୟାକରି ଶୀଘ୍ର ମଞ୍ଚକୁ ଆସନ୍ତୁ। ନିତେଶ ପାରିକ ଅନେକ ବାରିକଙ୍କର ପ୍ରତିନିଧି ହିସାବରେ ନିତେଶ ପାରିକ ଦୟାକରି ମଞ୍ଚକୁ ଆସିବେ। ଶ୍ରଦ୍ଧାଞ୍ଜଳି ସ୍ୱରୂପ ଆଜି ତାଙ୍କର ପ୍ରତିନିଧି କିମ୍ବା ପରିବାର ପରିଜନ କେହି ମଧ୍ୟ ଉପସ୍ଥିତ ରହିପାରି ନାହାନ୍ତି। ସେମାନେ ହେଲେ ସୁଧୀର ରଞ୍ଜନ ଦଳ ଏବଂ ଫୁଲକେଳି ବାରିଆ। ସେମାନଙ୍କର ଶ୍ରଦ୍ଧାଞ୍ଜଳି ଯୋଉ ମେମେଣ୍ଟ
आम स्कूल अच्छी आम घर को निश्चय पठाई देव बहुत बहुत धन्यवाद। जगकेशन हाईस्कल बरगार जो प्रथम कमिटी मेम्बर थे जो मैंने जो मान संघर्ष विद्यालय गठित होकर मु समस्त ना गोटे गोटे पढ़ी दौर कारण आम समस्ते दयाद आम हूँ सक्सेस तेणु से ना को आम निश्चित भाव जाणी उचित। प्रेसीडेट थे चक्रपाणी मोहन, सेक्रेटरी थे गोपाल नारायण तिवारी एवं मेम्बर हिसाब से लक्ष्मीचरण मोहन। अंगोला हरप्रसाद पंडा, श्रीधर जोशी, मंगला जोशी, विशेश्वर मोहन, नीलकंठ बेहरा, आपण मैंने निश्चय भावुवे मु कहीं स्वर्गत लगुना कारण जे देवतुल्य स्वर्गत कहे ना एणु पूर्व लेट लगुना स्वर्गत करूना कारण से अमर से आज आम गहन अमर ही देवतुल्य एणु मु स्वर्गत करना। नीलकंठ बेहरा, दशमु पटेल, त्रिनाथ हंस, अशोक कुमार पंडा बर्तमान आम अच्छा अशोक कुमार पंडा से मेम्बर थे बर्तमान से सम्बलपुर अच्छा कि आम घर आसी पार ना अर्गानाइजर हिसाब से जो मैंने थे मुझे नाम कह जगन्नाथ मोहन, आवास प्रसाद जोशी, शंकर प्रसाद मोहन, जुगल किशोर पंडा, दुखीश्याम सबर, लिंगराज पंडा, रतन दास मलिक, मदन सिंह माझी फुटपेजर, भगवान माझी फुटपेजर, दुर्गा प्रसाद मोहन, शंकर प्रसाद पंडा, श्रीवत्स मोहन, नटराज महापात्र जोरपंदर, नटराज महापात्र, आनंद मोहन पंडा, बरमाली बेहरा, बांचा धवल सबर, दीन सबर, अमरु पटेल एवं वर्तमान जो मैंने आम घर अच्छा वर्तमान उपेन्द्रनाथ मोहन बड़पा सामने बस उपेन्द्रनाथ मोहन, त्रिविक्रम मोहन मोर बड़ भाई त्रिविक्रम मोहन से मत अच्छा, निरंजन पंडा बड़ भाई से मत उपस्थित अच्छा एवं सहित जो मैंने परोक्ष हो प्रत्यक्ष भाव ए अनुष्ठान गठन दिगरे साय कारण आज सकाल कथा होते किए खबर आनी किए मटी बोई किए पथर आनी किए पैसा कलेक्शन करे चंदा पाई समस्त किसी ना कि अवदान था अनुष्ठान को गठन करने तेणु समस्त को आम ये धन्यवाद अर्पण करुचु समस्त को आम ये कृतज्ञता ज्ञापन करुचु बहुत बहुत धन्यवाद। विशेष मानपत्र व्यवस्था कराई बर्तमान मुझे आमंत्रित करी मंच को श्रीयुक्त हरिश्चंद्र बगर्ती एवं श्रीयुक्त पवित्र बगर्त। हरिश्चंद्र बगर्ती समस्ते आपण जानते जड़े सूर्यजंकार फड़ियाल सूर्यजंकार अध्यक्ष अच्छा एवं पवित्र बगर्त ए अनुष्ठान से छात्र आमको दीर्घ समय है सूर्यजंकार वाद्यजंत्र निर्देशना आम पाई आसीचु
ସମର୍ଥିତ କରିବା ପାଇଁ ମୁଁ ଅନୁରୋଧ କରିବି ଏମଏଲଏ ସାର୍ଙ୍କୁ। स्वागत संगीत हूं बासी जो गत काल अर्केस्ट्रा हूं आप बहुत स्वागत कर बहुत धन्यवाद। एक विशेष संबर्धित प्रतिभा श्री तो बसंत सबर बसंत सबर को अनुरोध करेंगे मंच को आसवे से बिना पैसा रे अनुरानी ने से अनुष्ठान पाई बहुत सभा कर बहुत दिन पिला पाठ पढ़ी निवेदन करेंगे मंच उपर को आसवे श्री तो बसंत सबर एवं आपण मैंने समस्त देखिथे मु भी बहुत समय सोशल मीडिया देखे जड़े बेस्ट कमेडियन जड़े बेस्ट अंपायर जड़े बेस्ट आर्टिस्ट सर आसत आसतु पुणि थे अनुरोध करी एमएलए सर को बसंत सबर को समर्थित करेंगे। अनुरोध करी आम स्कूल कंपिटिशन होता चार जन चंपियन बछाई से मंच को आस अनुरोध करी नेत्रानंद माझी सीनियर बॉयज चंपियन दिखाई धर्मती हंस सीनियर गर्ल्स चंपियन रूपकांत गहीर जूनियर बॉयज चंपियन एवं जामिनी सवर जूनियर बॉयज चंपियन मु अनुरोध करी नंद मैडम को अध्यक्ष पंचायत समिति खटियाल महोदय को अनुरोध करी सम्मान कर चंपियन जो कंपिटिशन होता से चंपियन बहुत धन्यवाद। आउ एक विशेष कथे अच्छे कहवापी मुझ निश्चय कह कथा मोर सान भाई शरद मुन से प्रति वर्ष बेस्ट स्टूडेंट और स्टूडेंट ऑफ द ईयर से निजे पुरस्कार दे था एणु 2021-22 जो स्टूडेंट ऑफ द ईयर जो हाईएस्ट मार्क रखी मुझे मंच को डाक 21-22 देवव्रत रणा देवव्रत रणा एवं 22-23 अलीसा प्रियदर्शी अलीसा प्रियदर्शी पंडा से शीघ्र मंच को आसवे अनुरोध करी
आज सभार सभापति महोदय को संबोधित करेंगे। सर्वोच्च महोदय अनुरोध करी संबोधित करेंगे एवं शरद मंडप गोटे जोरदार तारीख दिखाते बहुत सुंदर पदक्षेप बहुत सुंदर चिंताधारा जो प्रति वर्ष बेस्ट स्टूडेंट को से अवार्ड दौरान एक निहत भाव एक महत एवं एक सुंदर चिंताधारा एणु बुल्लेजुम्बे कमिटी तरफ शरद मन को बहुत बहुत बधाई बहुत बहुत साधुवाद। नरेन्द्र पंडा झी पेमेंट प्रदान करेणु बर्तमान मुमंत्रित करी सरोज कुमार पंडा महोदय को अतिथि एवं समस्त जेहेतु उद्यापन उत्सव एणु समस्त को धन्यवाद अर्पण करेंगे। सरोज कुमार पंडा नमस्कार। पवित्र माटी सुवर्ण जयंती उत्सव सुवर्ण बेलें जीतेन्द्र आम विचार करूँ आज कार्य आज कार्यकारी होती जनसमागम एत विशाल आय समस्त उपस्थित निश्चित भाव ऐतिहासिक एवं सुवर्ण अक्षर से बनवाप निश्चित भाव देखा रहीमा ए मटिमार मुवादेवी ए मटिमार चकाटर बुढ़ा रजा समलेश्वरी माँ पाप निश्चित भाव नमस्कार जनाऊँ प्रणाम जनाऊँ आपण सबुरे उपस्थित रही सरोज कुमार पंडा आज आम गहनी में जानी गुणी मानी सुंदर मंडली समस्ते आज स्कूल आम चिंता करो जो 50 वर्ष तले जो आम जो पुरुष मैंने चिंता करते से माने निश्चित भाव में समुद्र पाई से समुद्र पाई आम पूज्य समुद्र इतिहास सृष्टि कर सुवर्ण जयंती सुवर्ण अक्षर से ना लिपिबद्ध रही आज मुम गहनी जो उपस्थित अच्छा आम अतिथि मान से मु बसंत पंडा जे आम सुवर्ण जयंती आम को समय देखे अनुरोध कर सुनिश्चित भाव धन्यवाद से अमूल्य समय आम को देखे आम मंत्री महास से मतलब उपस्थित ना बोले से भी प्रत्येक कथार से राजी थे आसी आमको समय से आम कमिटी तरफ आम स्कूल तरफ समस्त को धन्यवाद दौर आमर प्रिय विधायक जे आम प्रत्येक मुहूर्त प्रत्येक समय आमको शक्ति जगे प्रत्येक कथार निजक राजी कर प्रत्येक कथार आम सुबंध साजी रही आम अनेक समस्या दे आम जो गति करूँ से आम शक्ति आम समय दे से कहते कर आगक बढ़ सुवर्ण जयंती निश्चित भाव इतिहास ऐतिहास सृष्टि करोना माटी में तेणु मु निश्चित भाव सब प्रकार सहयोग से शारीरिक कहतु मानसिक कहतु आर्थिक कहतु एत प्रकार सहयोग देखते निश्चित भाव ए मटिमा निश्चित भाव मन रखे मटर प्रत्येक से चिरस्मरणीय रे निश्चित भाव मु नमस्त से युव प्रतिभा धन्यवाद दौर से ए अंचल एक विराट युव प्रभाव ठिया होती आम समस्त आशा आकांक्षा हो प्रत्येक
ଥାର୍ଡ ପ୍ରିନ୍ସିପାଲ ବାଗ ପିଏଚଏସ ଫୁଟବେଚ ଯାହାପରେ କୁଇଜ କମ୍ପିଟିସନ ହୋଇଥିଲା ଯେଉଁମାନେ କୁଇଜ କମ୍ପିଟିସନ ଫାଷ୍ଟ ହୋଇଥିଲେ ଆଲିସା ପ୍ରିୟଦର୍ଶିନୀ ପଣ୍ଡା ଜେକେଏଚଏସ ବର୍ଗା ଟିକେ ଜୋରଦାର ତାଳି ଟିକେ ବାଜୁ ସ୍ମୃତି ମଞ୍ଜରୀ ବିସି ଜେକେଏଚଏସ ବର୍ଗା ସେକେଣ୍ଡ ହେମନ୍ତ ରଣା ପିଏଚଏସ ଥାର୍ଡ ସବୁ କହିଦେ ସବକେ
सबके गोटे गोटे डाकि दे दौछे ଭାଇ ସନତ କୁମାର ଭଟ୍ଟଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଅନୁରୋଧ କରିବି ମଞ୍ଚକୁ ଆସିବେ ଦୀର୍ଘ ଚାରି ବର୍ଷ ଏହି ଅନୁଷ୍ଠାନରେ ସେ କାର୍ଯ୍ୟ କରିଛନ୍ତି ସନତ କୁମାର ମୋର ଦୟାକରି ମଞ୍ଚକୁ ଆସିବେ ଏବଂ ଏ ବାରପତ୍ର ଏମଏଲଏ ସାର୍ଙ୍କୁ ଗ୍ରହଣ କରିବେ ସନତ କୁମାର ମୋର जय किसान हाईस्कुल रो सर्वप्रथम बैच युवक गोष्ठी को मुझे डाक सर्वेश्वर मुन मंच को आसबे गौतम प्रसाद मुन मंच को आसबे शरत चंद्र मुन मंच को आसबे मोहनलाल जोश मोहनलाल बेहरा मंच को आसबे महेंद्र बेहरा मंच को आसबे रमेश कुमार ठाकुर मंच को आसबे समस्ते आसी आम गोटे मेमोरी पाई प्रथम बैच रो पुरातन छात्र फाउंडर मान को डाक गोटे फोटो हेबाप चिंता है এটি আমার কোনসি গিফট আবশ্যক নাই এটা এই গোল্ডেন জুবলি রে আমি যে প্রথম ব্যাচ খেলু সেটা হি আমার ভাই গিফট বংশীধর গিফট হেলা বংশীধর গিফট হেলা মহেন্দ্র বেহরা মোহনলাল বেহরা গৌতম প্রসাদ মোহন सर्वेश्वर मोहन शरत चंद्र मोहन महेंद्र रमेश कुमार ठाकुर सर्वेश्वर मोहन गौतम प्रसाद मोहन स्टेज को आसंतु फास्ट बेच अफ जेकेशन हाईस्कुल जो मैंने अशोक पंडा द्वारा अध्ययन पाठ पढ़ुते गुरु श्री अशोक पंडा केवल मुठी अच्छी ଆମ ପ୍ରଧାନ ଶିକ୍ଷକ ମଧ୍ୟ ସେଠି ରହିବେ ବୃନ୍ଦାବନ ବାରିକ ମଧ୍ୟ ଆସନ୍ତୁ ନିଜକୁ ଛାଡି ଯାଇଥିଲେ ମୋର ବଡ଼ ଭାଇ ଯୋଗେଶ ମୋହନ ସେ ମଧ୍ୟ ପ୍ରଥମ ବ୍ୟାଚ୍ ଆପଣ ମଧ୍ୟ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ପ୍ଲାନ୍ଟେ କଲେ ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଏହା ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଏକ ପ୍ରଥମ ବ୍ୟାଚ୍ର ଏକ ମେମୋରି ଯେହେତୁ ଏହା ଏକ ସୁବର୍ଣ୍ଣ ସୁଯୋଗ ସୁବର୍ଣ୍ଣ ଜୟନ୍ତୀ ସମାରୋହର ଉଦ୍ଯାପନୀ ଉତ୍ସବ ଆମେ ପ୍ରଥମରୁ କହି ଆସିଛୁ 1982 ମସିହା ପ୍ରଥମ ବ୍ୟାଚ୍ ସେ ବ୍ୟାଚ୍ରେ ଏକ ମେମୋରି ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ମଞ୍ଚକୁ ଆମନ୍ତ୍ରିତ କରିବି ସତ୍ୟପ୍ରିୟ ବୋଧ ଯିଏକି ଆର୍ସିଏମ୍ଏସ୍ ଡାଇରେକ୍ଟର ଅଛନ୍ତି ମନୋଜ କୁମାର ବାରିକ ହେରମ୍ବ ସବର ରଞ୍ଜିତ ମହାରତା ସମସ୍ତେ ମଞ୍ଚକୁ ଆସନ୍ତୁ ଏବଂ ଆଜିକାର ମୁଖ୍ୟ ବକ୍ତା ଆମର ପ୍ରିୟ ଏମଏଲଏ ସାର୍ଙ୍କୁ ଏଇ ମେମେଣ୍ଟୋ ଦେଇ ସମ୍ମାନ କରନ୍ତୁ ଆଜି ଟୋକନ ଅଫ୍ ଆପ୍ରିସିଏସନ୍ ଆଣ୍ଡ ଲଭ୍ ଏହାପରେ ମୁଁ ମଞ୍ଚକୁ ଆମନ୍ତ୍ରିତ କରିବି ସ୍ମିତାରାଣୀ ମୁନ୍ ବୁଲି ପ୍ରମୋଦିନୀ ସବର ରଞ୍ଜନ ଅଭିନଙ୍କୁ ନାଁ ପଡୁଛି ସୁମିତ୍ରା ସ୍ମିତାରାଣୀ ମୁନ୍ ପ୍ରମୋଦିନୀ ସବର କେନ୍ଦ୍ରାବାହାର ରଞ୍ଜନା ମୁନ୍ ଏବଂ ବିନାପାଣି ପଣ୍ଡା
ଶୀଘ୍ର ମଧ୍ୟକୁ ଆସନ୍ତୁ ଏବଂ ସମର୍ପିତ କରିବେ ଏଇ ମେମେଣ୍ଟୋ ଦେବେ ପୁଷ୍ପାଞ୍ଜଳି ନନ୍ଦ ମ୍ୟାଡ଼ାମ୍ ମ୍ୟାଡ଼ାମ୍ ଆସିବେ ସ୍ମିତାରାଣୀ ମୁନ୍ ଗୁଲି ପ୍ରମୋଦିନୀ ସବର ରଞ୍ଜନା ମୋହନ ବିନାପାଣି ପଣ୍ଡା ବିନାପାଣି ପଣ୍ଡା ସେପଟୁ ଚଢ଼ିଆସ ମଞ୍ଚକୁ ସେପଟୁ ଆସିଲେ ମିନତୀ ମୁନ୍ ମିନତୀ ମୁନ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଅନୁରୋଧ କରିବି ଗୋଟେ ମିନିଟ୍ ମିନତୀ ମୁନ୍ ବଲାଙ୍ଗୀରରୁ ଆସିଛନ୍ତି ଶୀଘ୍ର ଆସିଯାଆନ୍ତୁ ମିନତୀ ମୁନ୍ ମିନତୀ ମୁନ୍ ଆପଣ ମଧ୍ୟ ଆସିଯାଆନ୍ତୁ ଏହାପରେ ମୁଁ ଆମନ୍ତ୍ରିତ କରିବି ପୂର୍ଣ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର ବେହେରା ଘରଧର ଚଞ୍ଚଲ ସବର ରୂପନାରାୟଣ ବେହେରା ପଲସଦା ସେମାନେ ମଧ୍ୟ ମଞ୍ଚକୁ ଆସିବେ ଏବଂ ଗୌତମ ତାଣ୍ଡି ମହୋଦୟଙ୍କୁ ଏ ମେମେଣ୍ଟୋ ପ୍ରଦାନ କରିବେ ପୂର୍ଣ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର ବେହେରା ଘରଧରାର ଚଞ୍ଚଲ ସବର ଏବଂ ପଣ୍ଡା ଆଲୋକ ରଞ୍ଜନ ସବର ଆଲୋକ ଥମିରବାଦ ସାର୍ ଆପଣଙ୍କୁ ଆମେ ଦେଖିଛୁ ଆସନ୍ତୁ ମଞ୍ଚକୁ ନଳିନୀ ମୁନ୍ ବୁଦ୍ଧି ଗୁମ୍ନା ସ୍ୱପ୍ନାରାଣୀ ମୁନ୍ ଜ୍ୟୋତ୍ସ୍ନାମୟୀ ବେହେରା ଏମାନେ ସମସ୍ତେ ତାଙ୍କ ଶାଶୁଘରୁ ଆସିଛନ୍ତି କେଡ଼େ ସୁନ୍ଦର କଥା କେଡ଼େ ସୌଭାଗ୍ୟର କଥା ଏବଂ ପରିବାର ସହିତ ଆସିଛନ୍ତି ପୁଷ୍ପାଞ୍ଜଳି ମୁନ୍ ଚନ୍ଦ୍ରିକା ବନଗୁଲା ନଳିନୀ ମୁନ୍ ସ୍ୱପ୍ନାରାଣୀ ମୁନ୍ ଜ୍ୟୋତ୍ସ୍ନାମୟୀ ବେହେରା ଶୀଘ୍ର ଆସିଯାଆନ୍ତୁ ଏବଂ ସମର୍ପିତ କରିବେ ଏ ପେମେଣ୍ଟ ପ୍ରଦାନ କରିବେ ଆହ୍ଲାଦିନୀ ବେହେରା ମ୍ୟାଡ଼ାମ୍ ସରପଞ୍ଚ ସାର୍ ମହେଶ୍ୱର ସମସ୍ତେ ବହୁତ ଦୂର ଦୂର ଆସିଛନ୍ତି ଅବଶ୍ୟ ଗୋଟେ ପଥରରେ ଦୁଇଟା ଶିକାର ହେଇଗଲା ମା ଘର ବି ବୁଲା ହେଇଗଲା ଆଉ ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ଜୁବ୍ଲି ଦେଖା ବି ହେଇଗଲା ନେକ୍ସଟ ଆମେ ଯୋଉ ଚନ୍ଦ୍ର ପଟେଲ ସେଫାଲି ପଣ୍ଡା ନମିତା ମୋଲ ଆପଣ ରେଡି ଥାନ୍ତୁ ଏହାପରେ ରେଡ଼ି ଥାନ୍ତୁ ଦୟାକରି ମଞ୍ଚକୁ ଶୀଘ୍ର ଆସନ୍ତୁ ଏବଂ ଯଶୋଦା ସପ୍ତତୀ ମ୍ୟାଡ଼ାମଙ୍କୁ ଏ ମେମେଣ୍ଟ ପ୍ରଦାନ କରିବେ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଯଶୋଦା ସପ୍ତତୀ ମ୍ୟାଡ଼ାମଙ୍କୁ ସମର୍ପିତ କରିବା ପାଇଁ ମେମେଣ୍ଟ ପ୍ରଦାନ କରିବା ପାଇଁ ମୁଁ ଆମନ୍ତ୍ରିତ କରୁଛି ଯଶୋଦା ଏବଂ ବାବୁଲା ମଞ୍ଚକୁ ଆସିବେ ବାବୁଲା ମଞ୍ଚ
समस्त को बहुत बहुत धन्यवाद आपण माने धैर्यर सहित सका मशाल मशाल को निर्वापन करेंगे पुट आउट करेंगे वो समस्त अनुरोध करेंगे मशाल निर्वापन कारण ये मशाल जोटा अच्छे मशाल ही आम बोधे आम कार्यक्रम को शुभ शुभंकर कर नहले आज जो परिस्थिति आरसा नाला आम आज कर महोत्सव टी बोधे मशाल अग्नि देवता आशीर्वाद रही आज आम सफल हो बहुत बड़ मेघ थी बहुत भड़गड़ी कर कार्यक्रम हम कि नहीं अनुरोध करी अधिराज मोहन पाणी महोदय को बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद समस्त को चका डंगरियान की बोल दे गाछना दे ने दिया पूरा लाइव देखु हाँ आज्ञा बर्तमान भोजन व्यवस्था कराई भोजनशाला को प्रथम गायत्री पंडा वर्ग स्मरण करवा निहाती भाव आवश्यक है आम हाईस्कल तीन टी झ प्रथम मैट्रिक पास करी और से पेज रे काथिले जसना रानी मुन ओ गायत्री पंडा ता परे परे अन्य छात्र छात्री नाम स्कूल रे प्रथम ते जसना मुन ओ गायत्री पंडा वर्तमान हमरो आनंद लहरी खेली टिके आमोद प्रमोद करवा मन को आनंद नवा उत्साहित हवा आनंद नवा हसवा नाचवा टेकवा कांदवा किसी आवश्यक नहीं हसवा खुशी हवा आम परम शक्ति वृद्धि हम स्नायु संचलित हम आज शुभ बेल हाईस्कल प्रांगण आम समस्त स्टूडे समस्त छात्र छात्री समस्त युवक जो मैंने युवक से स्टूडे जे मैंने युवती से छात्री और पिता माता समस्त को अशेष अशेष धन्यवाद और बर्तमान थी छोट छोट छुआ से अनुभव कर इंग्लिश मीडियम स्कूल पढ़ुची किए भुवनेश्वर पढ़ुची कि अनुभव करुच्चान बर्तमान देखी आम बापा माँ ये पढ़ुचे घर कारखाना
ଲାଇଟ୍ ଅଫ୍ ହେଉଛି, ପଚକି ଯାଉ ପଚକି ଦେଇ ଯାଉ। ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଇଁ ଖାଦ୍ୟ ବ୍ୟବସ୍ଥା ଅଛି, ଦୟାକରି ଖାଇ ଯାଆନ୍ତୁ। ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଇଁ ଖାଦ୍ୟର ବ୍ୟବସ୍ଥା ଅଛି, ଆଉ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମର ସମ୍ପାଦକ ଖାନା ଖାଇବାକୁ ଯାଉଛନ୍। বর্তমান এই সাংস্কৃতিক কার্যক্রমের କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକୁ ଆଗେଇ ନେବା ପାଇଁ ମୁଁ ଜଗିସନ ହାଇସ୍କୁଲର ଶିକ୍ଷୟିତ୍ରୀ ମହୋଦୟଙ୍କୁ ଆମନ୍ତ୍ରିତ କରିବି, ସେ ସାଂସ୍କୃତିକ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକୁ ଆଗେଇ ନେବେ। କଥାରେ ଅଛି ସଙ୍ଗୀତ ଦୁନିଆରେ ସବୁଠୁ ଶ୍ରେଷ୍ଠ, କାରଣ ସଙ୍ଗୀତ ଏବେ କାହାର ମନକୁ ଏହା କଷ୍ଟ, ଆଉ ସେଥିପାଇଁ ତ ସଙ୍ଗୀତ ସବୁଠୁ ଶ୍ରେଷ୍ଠ। ଅମିଶା ପଣ୍ଡା ଭଳିଆ ଗୋଟେ ଖାନା ବୋଲି ଯାଉଛନ୍ତି ଆଜ୍ଞା।
हेलो वर्तमान हमारा किसी टेक्निकल प्रोग्राम अच्छी किसी समय पर देखी पारे तेणुक झील मान को से झील मैंने डास्ट रुपए किसी समय पर देखे बर्तमान मु आह्वान करुच्ची व्यवहार बजा सर को देवहार बजा सर रेडी मादक द्रव्य सेवन आम समाज एक मारात्मक व्याधि यहाद्वारा आमर सामाजिक अर्थनैतिक आध्यात्मिक अवनति होगा संगे संगे अकाल अनेक धन जीवन नष्ट होता है एणु यार निराकरण आम समस्त सचेतन हो समाज दूराई देवा उचित नुहे कि हाँ श्रोता बंधु आसतु संपूर्ण निशामुक्त एक संकल्प नवा यह विषय को आधार करी एक सचेतनात्मक संगीत प्रस्तुत कर जय किसान सरकारी उच्च विद्यालय बरगा जिला नुआपड़ा यह गीत को लिखिंट शिक्षक श्रीजुक्त जयदेव बेहरा एवं श्रीजुक्त जयदेव बेहरा एवं शुभश्री भित्रिया गीत को रेकर्डिंग कर विचित्रा यादव स्वस्तिक स्टूडियो राजखोलिया
Thank you.
ବର୍ତ୍ତମାନ ସେଭଳି ମଧ୍ୟରେ ସମସ୍ତ କଳାକାରମାନଙ୍କୁ ଆପଣମାନେ ସମୟକୁ ଦୃଷ୍ଟି ରଖି ନିଜ ନିଜର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ କଳା ପରିବେଷଣ କରିବେ। ସେମାନେ ସେଟିଂ କରିକି ରଖନ୍ତୁ ଆମର ମାଇକ୍ ଅପରେଟର ପାଖରେ। ଦାଣ୍ଡିଆ ଡ୍ୟାନ୍ସ ଗଣେଶ ବନ୍ଦନା ଷ୍ଟାର ଗ୍ରୁପ ଯଶସ୍ୱିନୀ ଜଗତ।
बरगा बजा दल जल्दी जल्दी रेडी कर पांच मिनट भर में आपंकर कार्यक्रम सरकार
ये लोग डालने लगे बोलते हैं।